कोई मुंडे ने ताड़ियां मार दो। लाओ लाओ सामने ये मल्लेवा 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 हैप्पी मल्लेवा हैप्पी बेटा हाँ बचिए खाती हाँ बचिए खाती ताड़ियां मार दो भरा दे लो। वैसे अभी स्टंट छੱਡ चुके हैं पर इन्ना भी हंकार नहीं है कि जे भरा कोई प्यार ना बुलावे तो ਅਸੀਂ ना आइए। लो हैप्पी ने ताड़ियां मार दो एक बार जोरदार। ਇਹਨੂੰ ਝੋਟਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਮੁੰਡਾ ਚੈਂਪੀਅਨ ਤੱਕ ਗਿਆ ਮੁੰਡਾ ਫਿਲਮ ਇੰਡਸਟਰੀ 'ਚ ਗਿਆ ਐ ਕਦੇ ਸਲਮਾਨ ਖਾਨ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮਾਣ ਆ ਮੈਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮਾਣ ਆ। ਕੋਈ ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਤਾੜੀਆਂ ਮਾਰ ਦਿਓ। ਲਾਓ ਲਾਓ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋ ਜਾ ਪਾਸੇ ਇਹ ਆ ਮੱਲੇ ਵਾਲਾ ਹੈਪੀ मल्ले वाला हैप्पी आ ट्रैक्टर बॉलीवुड तक गया आ ट्रैक्टर बॉलीवुड तक गया लोग बोलांगे चर्चा हुई लोग बोलांगे चर्चा हुई आ ताड़ियां मार दो ऐन बल्ले बल्ले करवाना है आजादा। हैप्पी माला ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਟੰਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਭਰਾ ਦਾ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਹੋਈ ਪਈ ਆ। ਅੱਜ ਵੀ ਰੌਂਦਾ ਵੇ ਮੇਰਾ ਪੰਜਾਬ 1984 ਨੂੰ ਚੇਤੇ ਕਰਕੇ 1984 ਨੂੰ ਚੇਤੇ ਕਰਕੇ ਆ ਵੱਡਾ ਤਜਰਬਾ ਲੈ ਵੀ ਕਰਦੇ ਸੈਟਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਬਾਕੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਰਦੇ ਬਾਕੀ ਸੈਟਿੰਗ ਆ ਲੈਟਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਹੁਣ ਤਜਰਬਾ ਵੱਡਾ ਬਣਨਾ ਹੁਣ ਤਜਰਬਾ ਵੱਡਾ ਬਣਨਾ। ਭਰਾ ਲਈ ਤਾੜੀਆਂ ਮਾਰਦੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਐਨ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਪੀ ਮਾਲਾ लावे ताड़ियां मार दो मुंडे ले ताड़ियां मार दो। वाह लाओ शान बज गई है बड़ा तजर्बा है। लाओ बल्ले बल्ले हो गई है उधरले पासे सामने देखा तो फिर तैयारी में है हैप्पी मल्ले वाला। ताड़ियां मार दो मुंडे के लिए ताड़ियां मार दो जोरदार। ये भी रंगे बंब से बैठा है ये भी मुंडा बंब से बैठा है ऐन सिरा करवा जिते जिते प्रदर्शन करते हैं ना एक बारी तो लोग बोलों से चर्चा बन सकती है। उधर सियाल साडा भरा लाइव जुड़ा है फवारे वाला अज कहते मलपुर का खेड मेला हैप्पी माले वाला स्टंट करता गल्लां बड़े पत्थर से कुछियां है गल्लां बड़े पत्थर से कुछियां है। मलपुरिया ने माड़ा जा सदा दिता भरा भरा कहना मैं थोड़े सदे नहीं ला पुज के आऊंगा सामने एक बल्ले मल्ले वाला बल्ले बल्ले करवा होया ताड़ियां मार दो बड़ा प्रदर्शन है ला सामने सामने बड़ा तजर्बा भाई का भाई बह जाओ भाई बह जाओ सारे यार सरपंच साहब क्या यार भरा इन्होंने क्या भरा सारे पिछले बुजुर्ग कहते हैं बह जाओ भाई बह जाओ तुम यार चकमा ही बढ़ाओ सारे यार पिछले भी साढ़े वर्गे खड़े भरा एक छोटा जहा सट्टा लाया सोची सरकार ने कहता मैं आना आके देखना फिर गल्लां जुड़नगियां बड़ा तजर्बा बह जाओ भरा सारे रल मिल के ला मेला वधिया चलदा हैप्पी कहते ऐन सिरा करवाउंदा हैप्पी ऐन सिरा करवाउंदा।
लावे ताड़ियां मारते भरा दे रहे बहुत वधिया स्टंट चुके हैं। अज मेला चले मलपुर का फेरा हो गया। रंडी खुंडी कसर आ मुंडे ने पूरी कर दी है। रंडी खुंडी कसर आ मुंडे ने पूरी कर दी अज कहते बड़ा तजर्बा कर दिता। अज मेले में सिरा बना दिता। मेले में बड़े पत्थर से लै लिया भरा साडा तजर्बा बड़ा भाई का बल्ले करवाना वक् नगर जाके अज मलपुर की धरती के बहुत बड़ा प्रदर्शन किया भाई ने। कीत भाजी मोरा वाली भट्टी भाजी मोरा वाली कहते लाइव तक रहा। कीत भाजी मोरा वाली से भट्टी भाजी मोरा वाली आज के इस खेड मेले में लाइव तक रहा। हैप्पी माले वाला कहता हटो पिछे मैं देखता सरपंच साहब ने जानकारी दी है। एक तो बार रखा हैप्पी ने उदो भरा साडा आ गया। जैसे भाजी साहब मेला सफल हो गया तेरा हूँ बाबा कहता मुंडे ने पूरा कर देता। मुंडे ने पूरा कर देता तेरा अज हैप्पी ने सत्ते से बड़ा प्यार दिता। ताड़ियां मार दो भरा दे लो ताड़ियां मार दो हो जाओ पिछे पिछे। ग्राउंड सामला इन्हों उपरों हिला पै गई इन्हों गई ग्राउंड वाला ग्राउंड सामला उपरों हिला पै गई नहीं मुड़ के लभा जदों लैके पाकिस्तान जा वड़ना नहीं इन हिलों ने लैके पाकिस्तान जा वड़ना सामने फिर कहते इस वेले बड़ा तजर्बा तो हैप्पी मल्ले वाले ने फिर कहते कोई अंदाज के ट्रैक्टर खड़ा किया कोई अंदाज के ट्रैक्टर खड़ा किया। यार भाजी सारे टायर तो हो गए कुत्ते भी साढ़े वर्ग के भरा आ भरावान बेनती है फिर बंद करके आप टायर तो हो गई। लाओ ताड़ियां मार दो हैप्पी भाई के लिए। लाओ मुंडे ने बड़ा प्रदर्शन किया। अज कहते मेला लुट लिया भरा साडे ने मेला लुट लिया भरा साडे ने बहुत बड़ी जिम्मेदारी निभाई है। लाओ सामने देखा कि ट्रैक्टर फिर अंदाज के खड़ा कर दिता है एन बल्ले बल्ले करवा दी है। बारह तेरह की चाबी दो 12-13 की हैप्पी कहना 12-13 की चाबी दो। एक बार फिर दोनों ड्रामा दिखावांगे एन सिरा करके दिखावांगे एन सिरा करके दिखावांगे। सलामी भरा ताड़ियां मारते भरा दे बची है थापी बची है थापी साडा भरा एन कहते दिल लुट गया मेले का एन दिल लुट गया मेले का। तेजिंदर सिंह मलपुर दुकई हैप्पी माला वाले तेरे लिए 500 के बड़े मानवा कोई कीते आके मेरा भी मेरे को लै दी।
ਉਹ ਭਾਜੀ ਪਰੇ ਉਰੇ ਯਾਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਜਾਨ ਤੇ ਖਤਰਾ ਬਣ ਸਕਦਾ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਲਾਗੇ ਭੱਜੀ ਜਾਂਦੇ ਗੱਲ ਕੀ ਆ ਬਈ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹੋਵੋਗੇ ਹੋਰ ਲੈ ਹੋ ਜਾ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਪਰੇ ਹੋ ਜਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਆਪਣਾ ਭਰਾ ਸਰਪੰਚ ਬਾਈ ਬਲਜੀਤ ਸੋਤੇ ਹੋਣੀ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਭਰਾ ਆਜੋ ਬਾਈ। ਤੇ ਸ਼ੰਦਰ ਵੀਰ ਨੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਸਟੰਟ ਕਰਨਾ ਹਨਾ, ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਛੱਡ ਚੁੱਕੇ ਸੀ ਹਨਾ, ਪਰ ਇੰਨਾ ਵੀ ਹੰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜੇ ਭਰਾ ਕੋਈ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਬੁਲਾਵੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਨਾ ਆਈਏ। ਵੈਸੇ ਅਸੀਂ ਸਟੰਟ ਛੱਡ ਚੁੱਕੇ ਆ, ਬਸ ਇਹ ਸਿਰਫ ਪਿਆਰ ਵਾਲੇ ਕਰ ਰਹੇ, ਜਿਹੜੇ ਭਰਾਵਾਂ ਲਈ ਆ ਹਨਾ, ਭਰਾਵਾਂ ਲਈ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ।